कि आपको पता है कि जी आजकल सब्जियों की कीमतें बहुत जो है ना वो कम हो गई हैं। तो गोभी की फसल जो है ना वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है और गोभी का रेट बहुत कम लगा है। तो ये अब बकरियां जो हैं वो आप देख सकते हैं ये इन्होंने छोड़ दी हैं गोभी के अंदर। और इस टाइम फैसलाबाद के हम एक साइयों वाला इंटरचेंज के करीब इलाके में खड़े हैं। तो ये देख सकते हैं कि बहुत खूबसूरत फैसलाबादी बीथल बकरियां हैं। और बकरियों का शौक़ भी करें आप, साथ में ये भी देखेंगे कि जो किसान है क्योंकि उसका गोभी का रेट बहुत कम लगा है तो बिल्कुल इनको फ्री में गोभी मिल रही है फार्मर्स को।